वह जहाँ भी बैठती लोग उसको डंडों से मार के भगा देते थे। ये बेचारी कबूतर माँ बनने वाली होती है, लेकिन उसे कहीं भी ऐसी जगह नहीं मिलती जहाँ वह अपने बच्चों को जन्म दे सके। उसके पास समय बहुत कम था, गांव उसके लिए सुरक्षित नहीं था, लोग उसको बहुत परेशान करते थे। मजबूर होकर कबूतर गांव छोड़ देती है और डिजर्ट में एक घर बनाती है और फिर बहुत सारे छोटे छोटे बच्चों को जन्म देती है। बच्चों को जन्म देने के बाद कबूतर बहुत कमजोर हो जाती है। इस बात की कौवा को पता चलता तो कौवा कबूतर और उसके बच्चों के लिए खाना लाता है। फिर भी कबूतर रो रहा है क्योंकि लाइक सब्सक्राइब